हेलो गाइस, वेलकम टू आवर न्यू वीडियो। और आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं अपनी इस गाड़ी से 360 स्टंट। पकड़ो, चलो अब हम लेके जाते हैं अपनी गाड़ी को 360 स्टंट करवाने। आप और मुस्तफ़ा और हमजा देख लो, मुझे पता है गटर का पानी आएगा। यहाँ से उठा के लेके जाएंगे। आओ आप लोग उधर ही रहो। चलो ना पास आओ ना, कितना दूर चलेगी। उधर आ रही है गाड़ी। चलो मुझे तो दिखा रहे हो। तो मैं नहीं दिखा रहा, गाड़ी दिख रही है। इतनी आ गई है गाड़ी को 4 व्हील ड्राइव पे लगा के। अब हम लोग करेंगे आगे भाग सकते हैं। मिट्टी आ गई, मिट्टी बहुत कम हो गई है। कल उठाता था गाइस, मिट्टी बहुत कम हो गई है, वरना कल बहुत ज़्यादा था। तो पास ही खोल, पास ही खोल। तुम घुमाओ, तुम घुमाओ, तुम घुमाओ, तुम घुमाओ, तुम घुमाओ।